हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेसिपी फ्रेश डी कफ सिरप के बारे में। ये एक डीकॉन्जेस्टेंट, एंटी एलर्जिक, नॉन प्रोडक्टिव कफ सिरप होती है। इसमें कंपोजिशन क्लोरम्फेनामाइन मेलिएट IP2 mg, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड IP10 mg, फेनिलेफेरिन हाइड्रोक्लोराइड IP5 mg फ्लेवर बेस सिरप होती है। कलर होता है ब्रिलियंट ब्लू FCF टेट्राजिन। डोजेज होती है एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। स्टोरेज होती कीप द बॉटल टाइटली क्लोज्ड। टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड। प्रोटेक्ट फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट। यह कफ सिरप सूखी खांसी एवं खुश्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आँखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपके दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में आपकी मदद करेगी। यह दवा दोस्तों छाती में नॉन प्रोडक्टिव कफ को निकालती है, जो बिना कफ वाली सिरप होती है। इसके मोस्ट कॉमनली साइड इफ़ेक्ट होते हैं दोस्तों उल्टी आना, चक्कर आना, कमज़ोरी, सिर दर्द, घबराहट, डायरिया, सीने में जलन होना इत्यादि। थैंक यू। आई होप you like this video. If so, then don't forget to like, share and subscribe your YouTube.